तो भाई चचा एक शराब पी मोहल्ले में गुजार रहा था। एक औरत अपने बच्चे को दवाई लिवाने जा रही थी। शराब पी बोल रहा झूमता जामता ना भाई क्या हो गया, कहाँ ले जा रही बालक को। अने जी ऐसा खांसी और जुकाम हो रहा, रात तो ना तो खुश सोया, खांस का ना हम सौन दिया, दवाई लेवाने जा रही। तो शराब पीने भैया झट अपनी अंटी में से बोतल कर ली और बोल रहा ले एक ढक्कन पिया दे, खांसी चली जाएगी, दवाई के चक्कर में मत पड़ो। औरत बोल रही है ना क्या है इससे खांसी चली जाएगी। शराब पी बोल रहा जब इससे मेरी 10 बीघा चली गई तो तेरे बालक की खांसी ना जानेगी। बढ़िया।